ढक्कन लाओ वाला उसमें सब है बेटा, ढक्कन लाओ। चलो केस खोलो पहले इसके, सबसे पहले ये रखा हूँ इका पलट, सब उठा लो, सब उठा खड़े काम का लाओ, उका फंसा लो वहीं में, तुम्हें रखे बजाई में रखे। ये इसमें स्पार्किंग की वजह से चलते चलते ये बंद हो रही, तो ये गल गया है और ये स्पार्किंग करती है। जब तक ये गर्म हो